All right. Good morning, all of you. Bete, today we are going to start with borrowed funds. But first of all, let me refresh. जिन्होंने अभी तक attentively नहीं सुना या घर में जाके नहीं पढ़ते, ठीक है? Please listen carefully. Funds. These are the lifeblood of any business. Funds or finance are required not only to set up business but also to operate the business, expand the business. ठीक है? So the financial requirements or capital requirements of any business can be classified into two category, be it a small scale business or a large scale business. ठीक है? Funds requirements are of two types, fixed capital requirement, working capital requirement. Fixed capital requirement is for purchasing fixed assets of the business. For example, land, building, plant, machinery. These remain invested in the business for a long period of time, which means if you need funds to finance the fixed assets of the business, you should opt for that source, which does not have to be repaid in short period of time. Second is working capital requirement. Working capital requirement होती है business को run करने के लिए, उसकी day to day operation के लिए जो funds चाहिए होते हैं, raw material खरीदने के लिए, electricity का bill देने के लिए, workers को wages देने के लिए, bills receivable के लिए जो funds की जरूरत होती है उसको क्या कहते हैं? बोलो, working capital requirement. ठीक है? तो इसका मतलब business करना है तो finance चाहिए है. So you should know from where can you obtain finance. There are various sources of finance. We generally classify them into two categories, owner's funds, borrowed funds. Owner fund का फायदा क्या है? These do not have to be repaid. These remain in business for a long period of time. ठीक है? So what are the various sources of owner's funds? हम कर चुके हैं already. Retained earnings. Very good. Another, issue of shares. Shares are of equity and preference. Very good. Then ADR, GDR, IDRs. ठीक है? Now coming to the borrowed funds. So borrowed funds और owners funds में difference यही है. Owners funds वापस नहीं करने पड़ते, borrowed funds वापस करने पड़ते. Owners funds के ऊपर कोई fixed obligation नहीं होती return की. ठीक है? Profit हुआ तो उसका कुछ हिस्सा दे देंगे हम owners को, नहीं हुआ तो कोई fixed obligation नहीं है. ठीक है? लेकिन borrowed funds में fixed obligation होती है. So before you know deciding owners funds or borrowed funds, you have to keep in mind financial health of your institution. अगर आपकी financial health ये नहीं allow करती है कि आप fixed payment नहीं दे पाते हो, तो in that case do not go in for borrowed funds. समझ में आ गया? They involve fixed obligation. So let us see what are the various sources of borrowed funds available with us. Number one being trade credit. आपको ये भी पता होना चाहिए बेटे, different sources के merits, demerits तो कर ही रहे हैं. साथ ही साथ पता होना चाहिए ये short term के लिए suitable है या long term के लिए या middle term के लिए. Trade credit is suitable for short period of time. अगर आपको funds चाहिए working capital requirement के लिए, then trade credit is suitable. अगर आपको चाहिए fixed capital के लिए, आप बोलो machinery लेनी है, हाँ land लेना है, तो trade credit पे ले लेते हैं, तब वो suitable नहीं है. क्योंकि machinery आएगी करोड़ों की, करोड़ों रुपए, तो आप 10-12 साल में वापस कर पाओगे? Trade credit इतने सालों के लिए नहीं मिलता. मैंने मीनिंग एक्सप्लेन कर दिया था कल ट्रेड क्रेडिट का. क्या होता है? क्रेडिट
extended by one trader to another for the purchase of goods and services. Simply speaking, आपका एक business है, ठीक है? आप एक dealer हैं. You deal in say LG refrigerators, ठीक है? You deal in LG refrigerators. तो इसका मतलब आप LG के distributor से refrigerators लेंगे. Pay attention. आप LG के डिस्ट्रीब्यूटर से रेफ्रिजरेटर लेंगे. अब दिवाली सीजन है, इंडियंस की टेंडेंसी होती है घर के लिए कोई सामान लेके आते हैं या उनको कोई नया एसेट खरीदना है, दे वेट फॉर फेस्टिवल सीजन, है ना? दिवाली में लेंगे. इसका मतलब इसको मालूम है कि दिवाली में इसके गुड्स की डिमांड बढ़ जाएगी, ठीक है? तो उसको लगता है कम से कम 100 रेफ्रिजरेटर्स जो है उसके बिक जाएंगे, ठीक है? अब 100 रेफ्रिजरेटर्स के लिए सपोज करो 50,000 का एक रेफ्रिजरेटर है, ठीक है? तो 100 के लिए उसको कितने रुपीस चाहिए? 50 लाख. अब उसके पास 50 लाख इमीडिएट पे करने के लिए नहीं है. सो उसने क्या किया, उसने अपने डिस्ट्रीब्यूटर को अप्रोच किया, ठीक है? उसने कहा ऐसे ऐसे मेरे को 100 रेफ्रिजरेटर्स चाहिए लेकिन इमीडिएट पेमेंट में नहीं कर सकता. तो ये डिस्ट्रीब्यूटर कहता है फाइन, यू पे मी आफ्टर 3 मंथ्स. आप मेरे को ऐसा करो 10 लाख अभी दे दो, बाकी के 40 लाख आप मेरे को आफ्टर 3 मंथ्स यू कैन पे, ठीक है? अब क्या होगा, 3 मंथ्स में दिवाली में इसकी सेल हो जाएगी, इसके पास रेडी कैश हो आ जाएगा, 3 मंथ्स के बाद ये इसको पेमेंट कर देगा, ठीक है? अब ये देखो कितना अच्छा सोर्स ऑफ फाइनेंस है. आपको किसी से पैसे उधार, एक आपके पास ऑप्शन था, आप बैंक जाते, बैंक से 50 लाख लेते, ठीक है? और फिर आप इसको डिस्ट्रीब्यूटर को देते, फिर 3 महीने बाद या 4 महीने बाद आप बैंक को रीपे करते विद इंटरेस्ट, ऐसा ही होता. अब जब आपने डिस्ट्रीब्यूटर से गुड्स ऑन क्रेडिट ले लिए, एक आपको कैश बैंक में लेने जाना नहीं पड़ा, दूसरा आपको इंटरेस्ट नहीं पे करना पड़ा. यस, सो इट्स वेरी कन्वीनियंट सोर्स ऑफ फाइनेंस और नॉट. आपको कोई अपना एसेट नहीं मॉर्गेज करना पड़ा, आपको बैंक की कोई फॉर्मेलिटीज नहीं करनी पड़ी, ठीक है? आप गए अपने डीलर को बोला, डीलर ने बोला ठीक है मैं 3 महीने का क्रेडिट दे देता हूँ. एवरी बिजनेस रन्स ऑन क्रेडिट दीज डेज. आप छोटे से छोटा बिजनेस देख लो, बड़े से बड़ा बिजनेस देख लो, हर बिजनेस क्रेडिट पे रन होता है. मतलब एवरी बिजनेस रिजॉर्ट्स टू ट्रेड क्रेडिट फॉर फाइनेंसिंग. यस, ठीक है? सो लेट अस रीड. अगर कोई बात रह गई है मेरी, इट फैसिलिटेट्स द परचेज ऑफ सप्लाईज विदाउट इमीडिएट पेमेंट. बिना इमीडिएटली पे किए आपने गुड्स खरीद लिए, ठीक है? सच क्रेडिट appears in the record of the buyer of goods as sundry creditors or accounts payable. ये जो dealer है, इसकी books of accounts जो है, ये इसके assets हैं, ये इसकी liabilities हैं. अब इसको 40 लाख रुपए किसको देना है? LG के distributor को, ठीक है? ये इसके books of account में liability side आएगा. लाइबिलिटी क्यों? हीज टू पे इट बैक, ठीक है? लाइबल है उसको. और किस हेडिंग में? सन्ड्री क्रेडिटर्स या अकाउंट्स पेएबल. क्या हेडिंग लिखेगा वो? अकाउंट्स पेएबल 40 लाख रुपीज, राइट? और सन्ड्री क्रेडिटर्स, ठीक है? ऑल राइट. So it is commonly used by the business organization as a source of short-term financing. Long-term के लिए ये suitable नहीं है. Then it is granted to those customers who have a reasonable amount of financial standing and goodwill. अगर आपने नई shop खोली है, आप नए dealer हो, तो हो सकता है distributor आपको credit देने से मना कर दे,
because he does not know your financial standing. Or if in past you have made default in payment, आपने इससे उधार ले लिया 3 महीने का, आपने 8 महीने तक इसको पे बैक नहीं किया, ये आपके चक्कर लगाता रहा, तो उस केस में नेक्स्ट फेस्टिवल सीजन में ही मे रिफ्यूज टू पे, ठीक है, विच मीन्स दिस सोर्स ऑफ फंड इवन दो इट इज वेरी वेरी कन्वीनियंट राइट बट इट इज नॉट अवेलेबल टू ऑल, ओनली दोज हु हैव गुड फाइनेंशियल स्टैंडिंग, गुड गुडविल इन द मार्केट, दे कैन अवेल दिस सोर्स ऑफ फाइनेंस. Okay, the volume and period of credit extended depends upon various factors. कितना credit देंगे और कितने time period के लिए ये आपको मिलेगा, ये depend करता है. Number one, reputation of the purchasing firm. अगर इसकी reputation अच्छी है, in past इसने कोई default नहीं किया, हमेशा time से पहले ही दे दिया है, तो उस केस में ये बोलेगा 100 क्यों, 200 refrigerator ले जाओ, क्योंकि उसको पता है पैसे तो मेरे को आ ही जाने हैं, मेरी सेल बढ़ रही है, और 4 महीने का क्रेडिट ले लो, ठीक है. तो किसके ऊपर डिपेंड करता है, रेपुटेशन ऑफ द परचेजिंग फर्म. सेकंड, फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ द सेलर. अगर ये खुद फंसा हुआ है, इसके पास खुद फंड्स नहीं है, तो ये इसको क्रेडिट नहीं दे सकता या कम क्रेडिट देगा और शॉर्ट पीरियड के लिए देगा. बट इफ His financial position is quite good, तो उस केस में वो अपना business expand करने के लिए इसको ज्यादा credit दे सकता है, ज्यादा time period के लिए दे सकता है. Money attracts money, ठीक है. All right. Then past record of payment. Past record, अगर इसके साथ past में इसका record अच्छा रहा है तो वो दे देगा, नहीं तो नहीं देगा. Then degree of competition in the market. अगर ये डिस्ट्रीब्यूटर रिफ्यूज कर देता है इसको देने में, तो उस केस में वो कहेगा कोई बात नहीं, ये एबीसी कंपनी है, नहीं दे रहे हो, मैं एक्स वाई जेड के पास चला जाऊंगा, ठीक है. तो उस केस में इसको पता होगा इस बात का, भाई और भी डिस्ट्रीब्यूटर है मार्केट में, मैं नहीं दूंगा, ये इसके पास चला जाएगा. तो अगर डिग्री ऑफ कॉम्पिटिशन ज्यादा है तो क्रेडिट इजिली मिल जाएगा और अच्छे टाइम पीरियड के लिए मिल जाएगा, ठीक है. वैसे मैक्सिमम 3 मंथ्स के लिए ही मिलता है ट्रेड क्रेडिट, इससे ज्यादा कोई नहीं देता, चलता बाकी बिजनेस टू बिजनेस डिपेंड करता है, राइट. सो इफ द डिग्री ऑफ कॉम्पिटिशन इज हाई, द क्रेडिट मे बी एक्सटेंडेड फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, ठीक है. ऑन द अदर हैंड, इफ देयर इज नो कॉम्पिटिशन, इसकी मोनोपोली है, हाँ इसकी मोनोपोली है, तो वो कहेगा मैंने कम टाइम पीरियड के लिए देना है, देख लो जो करते हो, ठीक है. नेक्स्ट, मेरिट्स. ट्रेड क्रेडिट इज कन्वीनियंट एंड कंटिन्यूस सोर्स ऑफ फंड्स. पहले मैंने बता दिया कन्वीनियंट है, कहीं बैंक के चक्कर नहीं लगाने की जरूरत, ठीक है, बैठे बिठाए मिल रहा है, और कंटिन्यूस है. कंटिन्यूस कैसे है, अभी जब उसको 3 महीने बाद इसको पेमेंट कर दी, ठीक है, अब नया मॉडल आया हुआ है रेफ्रिजरेटर का, अब क्रिसमस आ गया है, अब लोगों ने क्रिसमस पे भी शॉपिंग करनी है, इसको फिर अपनी शॉप में सामान डालना है, वो फिर से क्रेडिट ले लेगा इससे. सो कंटिन्यूस सोर्स है. देन ट्रेड क्रेडिट मे बी रेडिली अवेलेबल इन केस द क्रेडिट वर्दीनेस ऑफ द कस्टमर इज नोन टू द सेलर. अगर सेलर को इसकी क्रेडिट वर्दीनेस के बारे में मालूम है तो इजिली अवेलेबल होगा, ठीक है. देन ट्रेड क्रेडिट प्रमोट्स द सेल्स ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन. नीड्स टू प्रमोट लिखा हुआ है, नीड्स वर्ड एक्स्ट्रा है आपकी एनसीईआरटी में. इट शुड बी ट्रेड क्रेडिट प्रमोट्स द सेल्स ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन. बेटे जिस शॉप पे आप जाओगे आप क्या एक्सपेक्ट करते हो, हर मॉडल पढ़ाओ ताकि आप चॉइस अच्छे से कर सको. अगर आप ऐसी शॉप पे गए, मोबाइल फोन ही लेने गए, ठीक है, आपने कहा ये वाला मॉडल दिखाओ, ये वाला मॉडल दिखाओ, क्योंकि कस्टमर की टेंडेंसी होती है कि आजकल इंफॉर्मेशन है उसको, एडवर्टीजमेंट इंफॉर्म करती है नए प्रोडक्ट्स की अवेलेबिलिटी के बारे में. सो व्हाइल मेकिंग परचेजेस यू वांट टू सी ऑल द फोन्स. कंज्यूमर ऐसा है आज के टाइम पे बेटे कि उसने डिसाइड भी कर लिया मैंने फोन का ये मॉडल लेना है, फिर भी उसको जाके लगेगा मैं ये भी देख लूं, वो भी देख लूं, ठीक है, वो इंफॉर्मेशन हर एक की लेगा. तो अगर आपको शॉपकीपर कह दे
कि मेरे पास ये अवेलेबल नहीं है, सॉरी 3 दिन बाद आना, तो आप क्या करोगे, साथ वाली शॉप पे चले जाओगे, है ना। इसका मतलब अगर उस शॉपकीपर ने सरवाइव करना है तो उसके पास पूरा स्टॉक होना चाहिए, ठीक है, पूरा स्टॉक के लिए पैसे बहुत, फंड्स बहुत चाहिए। सो व्हाट ही कैन डू इज ही कैन रिजॉर्ट टू ट्रेड क्रेडिट। सो ट्रेड क्रेडिट हेल्प्स टू प्रमोट द सेल्स ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। स्टॉक रखोगे तो सेल्स बढ़ेगा, ठीक है। ओके, देन इफ द ऑर्गेनाइजेशन वॉन्ट्स टू इंक्रीज इट्स इन्वेंट्री लेवल in order to meet the expected rise in the sales volume in the near future, it may use trade credit to finance the same. मैंने पहले ही बता दिया, दिवाली का सीजन आ रहा है, आप अपना स्टॉक मेंटेन करके रखना चाहते हो क्योंकि आपको एक्सपेक्टेड है फ्यूचर में सेल्स बढ़ने वाली है, तो उस केस में यू कैन मेक यूज ऑफ ट्रेड क्रेडिट। देन इट डज नॉट क्रिएट एनी चार्ज ऑन द एसेट्स। इसने ये तो नहीं कहा कि भाई अगर तू नहीं अपनी दुकान के कागजात मेरे पास गिरवी रख जा, तूने पैसे नहीं दिए तो मैं वो तेरी दुकान बिकवा दूंगा, नहीं ना। देयर इज नो चार्ज ऑन द एसेट्स ऑफ द फर्म। व्हाट डू मीन बाय चार्ज ऑन एसेट? मॉर्टगेजिंग द एसेट्स, ठीक है। ऑलराइट, लिमिटेशंस, इसकी कुछ लिमिटेशंस भी हैं बेटे। नंबर वन, अवेलेबिलिटी ऑफ इजी एंड फ्लेक्सिबल ट्रेड क्रेडिट फैसिलिटीज मे इंड्यूस द फर्म To indulge in over trading. अब इसको कितने फ्रिज चाहिए थे? 100। इसने कहा ऐसे कर, तू तो मेरा अच्छा कस्टमर है, कोई बात नहीं, 200 रेफ्रिजरेटर ले जा, 4 महीने बाद पेमेंट कर देना, कोई इश्यू नहीं। अब इस लालच में इसने क्या किया, 200 रेफ्रिजरेटर्स ले लिए। लेकिन इसने सेल कितने की एक्सपेक्ट की थी? 100 की हुई, 120 की हो गई, ठीक है। तो बाकी 80 का लॉ, 80 जो रेफ्रिजरेटर वो पड़े रहेंगे सालों साल उसके पास, हो सकता है नेक्स्ट ईयर ही बिके अब, है ना। तो क्या इसने गलती की? ही इंडल्ज्ड इन ओवर ट्रेडिंग। क्योंकि बिकॉज क्रेडिट वॉज इजिली अवेलेबल। ये भी बिजनेसमैन की टेंडेंसी होती है, उसको मिल रहा है वो कहता है ठीक है फाइन, अगर कोई इसको रॉ मटेरियल या कोई भी चीज मिल रही है तो ही टेक्स इट विदाउट कंसिडरिंग के फ्यूचर में पे बैक कैसे करना है। सो यहां पर ऐसा हो सकता है जो ऐसे इरेशनल बिजनेसमैन है, दे मे इंडल्ज इन ओवर ट्रेडिंग विच मे लीड टू रिस्क, विच मे एड टू द रिस्क ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। क्योंकि टाइम अनसर्टन है, जैसे लॉकडाउन लग गया, सपोज करो एक शॉपकीपर ने रेफ्रिजरेटर्स का स्टॉक भरा था अभी 2020 में फरवरी में, मार्च में क्या हो गया, लॉकडाउन लग गया, हाँ, तो पड़े पड़ा उसका सामान वहां पे, 6 महीने तक उसकी दुकान ही नहीं खुली, तो कहां से पे बैक करेगा वो, राइट। सो दिस में एड टू द रिस्क ऑफ द फर्म। सेकेंड, ओनली लिमिटेड अमाउंट ऑफ फंड्स कैन बी जनरेटेड थ्रू ट्रेड क्रेडिट। लिमिटेड अमाउंट ही हो सकता है। आप बोलो कि आप सारा काम, आपको मैम ने बता दिया ट्रेड क्रेडिट, इसके ऊपर तो इंटरेस्ट भी नहीं पड़ रहा, हम तो सब कुछ ही ट्रेड क्रेडिट से ले लेंगे, ऐसा नहीं है। ओनली लिमिटेड अमाउंट ऑफ फंड्स कैन बी जनरेटेड। इफ यू वांट टू एक्सपैंड योर बिजनेस, इफ यू वांट टू परचेज फिक्स्ड एसेट्स, देन यू नीड टू रिजॉर्ट टू अदर सोर्सेज ऑफ फंड्स। ठीक से बैठो कशिश। देन इट इज जनरली अ कॉस्टली सोर्स ऑफ फंड्स as compared to most other sources of raising funds. Can anyone explain me how it is costly? It does not involve any explicit cost. Agar 40 lakh ka saman liya hai, ye 40 lakh hi wapis karega, with interest nahi karega, fir costly kaise hua? वो तो रिस्क हो गया ना बेटे, कॉस्टली मैं कह रही हूं, महंगा कैसे पड़ेगा? महंगा ऐसे पड़ेगा जब हम ट्रेड क्रेडिट पे नॉर्मली गुड्स लेते हैं, लिसन नाउ, जब हम ट्रेड क्रेडिट पे गुड्स लेते हैं तो हमारा जो सेलर है वो हमें एमआरपी पे देता है, नेगोशिएट नहीं करता। एज ए कॉमर्स स्टूडेंट्स यू शुड नो दिस,
आप किसी भी चीज की नेगोशिएशन करते हो ना, ऑन द स्पॉट पहली बात आपकी नेगोशिएशन बैठ के होती है। अगर आप काउंटर पेमेंट कर देते हो कि ये ले चलो, ये ले 35 लाख, मेरे को 100 रेफ्रिजरेटर का डील बना दे, उसको काउंटर पेमेंट हो रही है, कैश में इमीडिएट पेमेंट मिल रही है, वो कहेगा ठीक है। लेकिन अगर आप उसको बोलते हो मेरे को ये रेफ्रिजरेटर्स चाहिए हैं, ठीक है, तो और मैं 3 महीने का मेरे को क्रेडिट भी चाहिए, तो फिर वो आपके साथ नेगोशिएट नहीं करे। तो जो चीज आपको 35 लाख में मिल सकती थी अब किस में मिल रही है, 40 लाख, ठीक है। तो इन दिस वे इट बिकम्स अ कॉस्टली सोर्स ऑफ फाइनेंस, ठीक है बच्चे। सो दीज वर दी लिमिटेशंस ऑफ ट्रेड क्रेडिट विच इज अ सोर्स ऑफ बोरोड फंड्स। Anyone, any doubt? बताती हूँ अभी। शेयर्स में लिखा हुआ है, किस कंटेक्स्ट, किस में लिखा हो? फ्लोटेशन कॉस्ट सुन लो। चलो, व्हाट इज अ फ्लोटेशन कॉस्ट? आई हैव गॉट वन क्वेरी। शेयर्स को जब हम शेयर से फंड्स रेज करते हैं, कैसे फंड्स रेज करते हैं शेयर से? प्रोस्पेक्टस इज एन इंस्ट्रूमेंट थ्रू विच वी इनवाइट द जनरल पब्लिक। अब प्रॉस्पेक्टस कंपनी, जिस तरह से कॉलेजेस और स्कूल्स प्रॉस्पेक्टस प्रिंट कराते हैं ना एक बुक की फॉर्म में, वैसे नहीं होती। इट कुड बी अ सर्कुलर एंड एडवर्टीजमेंट इन द न्यूज़पेपर और ऑन द इंटरनेट, ठीक है। देन दे अपॉइंट ब्रोकर्स, दे ऑल्सो अपॉइंट अंडरराइटर्स, ठीक है। जस्ट वेट, फ्लोटेशन कॉस्ट बेटे, जब हम शेयर्स से फंड्स रेज करना चाहते हैं तो हमें उसके लिए प्रोस्पेक्टस, ब्रोकर्स, अंडरराइटर्स अपॉइंट करने पड़ते हैं, बैंकर्स अपॉइंट करने पड़ते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म्स प्रिंट करवाने पड़ते हैं, ठीक है। और भी बहुत ज्यादा कॉस्ट्स होती हैं, एडवर्टीजमेंट करनी पड़ती है लोगों को, यू नो, इनकरेज करने के लिए कि आप हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करो। तो ये जो खर्चा आता है इसको बोलते हैं फ्लोटेशन कॉस्ट। मतलब आपको 10 करोड़ रुपए चाहिए, जो आपने शेयर से रेज करने हैं, वो 10 करोड़ रेज करने के लिए आपको 10 लाख खर्च करना पड़ा एडवर्टीजमेंट के ऊपर, प्रिंटिंग के ऊपर, ब्रोकर्स के ऊपर, उसको बोलते हैं फ्लोटेशन कॉस्ट, ठीक है। ऑलराइट, now coming to another source of borrowed funds which is public deposits, public deposits। As is clear from the name itself, the deposits which are raised from the public directly, deposits which are raised from the public directly are known as public deposits. You have a private limited company, you want funds to expand it or for any other purpose. Can you issue shares? Private limited company shares issue नहीं कर सकती। अब वो बैंक के पास भी नहीं जाना चाहती। हमने options देखने बेटे, हमारे पास options क्या क्या हैं? हमको funds चाहिए 4 साल के लिए, medium term, इसको क्या बोलते हैं, medium term source of finance, medium term के लिए चाहिए। So what you can do is you can raise funds from पब्लिक, ठीक है। कैसे रेज करते हैं? आप एक एडवर्टीजमेंट कर देते हो कि भाई ये हमारी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, हम ये प्रोडक्ट्स बनाते हैं, हम पब्लिक डिपॉजिट्स इनवाइट कर रहे हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप 10,000 रुपए की कर सकते हो, उसके बाद मल्टीपल्स ऑफ 500 देयर ऑन ऐसे ही मंगवाते हैं वो। यानी आप बोलो कि मेरे पास 10,200 रुपए पड़े हैं तो मैं इन्वेस्ट कर दूं,
कंपनी ने लिखा होगा मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितनी 10,000 और देयर मिनिमम मल्टीपल्स ऑफ 500 देयर ऑन, यानी आप 11,000 भी इन्वेस्ट कर सकते हो, 12,500 भी कर सकते हो, 15,000, 20,000 इतने भी आप कर सकते हो. फॉर द पीरियड ऑफ से 3 years कंपनी ने लिख दिया 3 साल बाद हम आपको वापस कर देंगे और इसके ऊपर हम आपको इंटरेस्ट देंगे 7% पर एनम. ठीक है. सो आप बैंक गए, आपके पास 1,00,000 रुपया पड़ा है, आप बैंक गए, बैंक में आपने कहा मैं FD करवा देता हूं, आपके पास पैसे पड़े हुए, आप FD कराने गए, इंटरेस्ट है 5%. ठीक है, आप वापस आ गए, आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे थे, आपने एक एडवर्टीजमेंट देखी एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की जो कि पब्लिक डिपॉजिट्स इनवाइट कर रही है और इंटरेस्ट कितना दे रही है 7% पर एनम फॉर द पीरियड ऑफ 3 years. सो कैन यू इन्वेस्ट इन दिस? यस, बट दीज आर अनसिक्योर्ड. पब्लिक डिपॉजिट्स आर अनसिक्योर्ड, मतलब कल को अगर ये कंपनी डूब गई तो आपके पैसे डूब जाएंगे. कंपनी ने कोई एसेट मॉर्टगेज नहीं किया, आपके क्रेडिट को सिक्योर नहीं किया, ये इंस्ट्रूमेंट ही यही है. पब्लिक डिपॉजिट्स आर अनसिक्योर्ड डिपॉजिट्स. ठीक है, पता चल गया अब इसके बारे में. और देख लेते हैं अगर कुछ मिस हुआ. The deposits which are raised by the organizations directly from the public are known as public deposits. Rate of interest offered on public deposits are usually higher than that offered on bank deposits. ठीक है? Any person who is interested in depositing money in an organization can do so by filling up a prescribed form. एक prescribed form आएगा company की तरफ से, अगर आपने public deposits लेने हैं आप उसको फिल कर दीजिए. बेटे जिस तरह से आप बैंक में FD कराने जाते हो वो आपको कहते हैं फॉर्म फिल कर दो, उसी तरह से पब्लिक डिपॉजिट के लिए भी आपको एक प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म. द ऑर्गेनाइजेशन इन रिटर्न इश्यूज अ डिपॉजिट रिसीट एज एन एक्नॉलेजमेंट ऑफ डेट. जिस तरह से बैंक में FD कराते हो तो आपको एक FDR मिलता है, फिक्स्ड डिपॉजिट रिसीट. ये एक एक्नॉलेजमेंट है, बैंक कहता है भी इस पर्सन के नाम लिखा होगा आपका, अमाउंट लिखी होगी आपकी, डेट ऑफ मैच्योरिटी लिखी होगी, रेट ऑफ इंटरेस्ट लिखा होगा. ठीक है, और बैंक का नाम लिखा होगा. सिमिलरली जब आप पब्लिक डिपॉजिट कराते हो, आपने 1,00,000 रुपया दिया तो कंपनी आपको एक रिसीट दे देगी, एक्नॉलेजमेंट ऑफ डेट दे देगी, जिसमें आपका नाम, अमाउंट, रेट ऑफ इंटरेस्ट एंड डेट ऑफ मैच्योरिटी मेंशन हो. पब्लिक डिपॉजिट्स कैन टेक केयर ऑफ बोथ मीडियम टर्म एंड शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट. दीज आर नॉट सुटेबल फॉर लॉन्ग टर्म. व्हाई नॉट लॉन्ग टर्म? कैन एनीवन टेल मी? और कोई रीजन? बेटे पब्लिक लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करेगी नहीं. क्यों? ये अनसिक्योर्ड है, आप 10 साल तक अपना पैसे का रिस्क नहीं ले सकते, है ना? 3 साल का रिस्क ले लोगे, आप 10 साल का रिस्क नहीं ले सकते. ठीक है. द डिपॉजिट्स आर बेनिफिशियल टू बोथ डिपॉजिटर एज वेल एज टू द ऑर्गेनाइजेशन. डाउट है कोई? ये डिपॉजिट्स ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी सूटेबल है. ऑर्गेनाइजेशन के लिए कैसे सूटेबल है? अगर वो बैंक से लेते लोन तो एक तो उनको कोई एसेट मॉर्गेज करना पड़ता. पब्लिक के लिए भी सूटेबल है क्योंकि पब्लिक को हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है. ठीक है. सो कंपनीज जनरली इनवाइट पब्लिक डिपॉजिट्स फॉर अ पीरियड अप टू 3 years. 3 साल तक ले सकती है कंपनी. द एक्सेप्टेंस ऑफ पब्लिक डिपॉजिट्स इज रेगुलेटेड बाय RBI. ऐसे नहीं कोई भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ने उठा के एडवर्टीजमेंट दे दी, चलो जी पब्लिक डिपॉजिट ले लेते हैं फिर भाग जाएंगे. नहीं, इट इज रेगुलेटेड बाय RBI. ठीक है. मैरिट्स
सिंपल प्रोसीजर है. ओके सो दैट्स ऑल फॉर टुडे.